अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज आपको 15 अप का अराइवल दिखा रहे हैं। ये मुल्तान पहुंच रही है और 60 से 70 किलोमीटर की रफ़्तार से गाड़ी को लेके आ रहा है ड्राइवर। और आज ये 1 घंटा 25 मिनट डिले है। और मौसम जैसे कि आपको ये नज़र आ रहा है, ये फोगी हुआ है। धुंध आज नीचे नहीं है, हवा के ज़रिए ऊपर चली गई है। तो मौसम जो है, ट्रैक बिल्कुल साफ़ नज़र आ रहा है और ड्राइवर इसके मौसम को एंजॉय करते हुए आ रहे हैं। इसको जो पावर लीड कर रही है 200 GCU 30 लगा हुआ है, ये देखें दोस्तों। और ये अब गाड़ी को स्पीड दे रहा है, स्पीड को बढ़ाने लगा है, ये देखें दोस्तों। सिक्स 319 इसको पावर लीड कर रही है। ये देखें दोस्तों, मुल्तान अराइवल। ओके, अल्लाह हाफिज़।